सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। देखो टायर की हालत कैसी हो गई है, बिल्कुल एकदम प्लेन पड़ा है। और आज मैं फाइनली अपनी एक्टिवा में टायर लगाने के लिए निकला हूँ। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। और आज की व्लॉग की शुरुआत हो रही है सीधा रोड से, क्योंकि मैंने घर से बस मैं ब्लॉग बनाना भूल गया था, वही रास्ते में ब्लॉग बनाना शुरू कर रहा हूँ। और आज मैं फाइनली अपनी एक्टिवा में टायर पटवाने के लिए निकला हूँ। आज मेरे पास पैसा पूसा जमा हो गया, तो मैं सोचा कि चलो टायर पटवा लिया जाए। चलते हैं अभी पास में ही सीएट के पास। और मैंने सीएट X3 का टायर चूज़ किया कि मैं वो पटवाऊँगा। 1300 तक का टायर होगा और वो बेस्ट है, उसमें अच्छी ग्रिप मिलेगी सब कुछ। तो लेट्स गो, चलते हैं। देखो यहाँ कितने टायर्स हैं। मैं टायर पता करके गया था, लेकिन ये बोल रहे हैं कि शायद वो बिक गया है, अभी पता नहीं। टायर्स सो अभी ये पता कर रहे हैं कि इनके पास वो टायर है नहीं है। पहले था लेकिन उस टाइम मैंने पड़वाया नहीं। और आज मेरे साथ है यहाँ पर निखिल। मेरे पास चेन माउंट नहीं है, इसलिए मैं इसको कैमरा मैन बना के लेके आया हूँ। यहाँ पे ऐसे कैमरा पकड़ के रखता है। जल्दी मैं चेन माउंट भी परचेज़ कर लूँगा, तब तक के लिए ऐसे जुगाड़ करके रखने पड़ते हैं अपने लिए। सो अभी टायर तो हैं, बट ये दो टायर हैं, एक ये और एक ये दोनों टायर हैं तो सीट के, बट ये माइलेज में। और मेरे को चाहिए ग्रिप, क्योंकि मैं लीन वगैरह हल्का फुल्का करता रहता हूँ, तो मेरे को सेफ्टी चाहिए। माइलेज से मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब मैं आउटसाइड चल रहा हूँ, क्योंकि बीच में डिवाइडर बना हुआ है, यहाँ से हम क्रॉस कर नहीं सकते। पहले डिवाइडर नहीं था, ऐसे क्रॉस कर देते थे। ये मारे ये किसमें? अब इन सबको देख लो आप उसके अंदर। सो ये रहा हमारा टायर। ये अभी थोड़ी देर में फिट कर देंगे भैया, चलते हैं फिर। तो टायर हमें फाइनली मिल चुका है, लेकिन उससे पहले मैं सोच रहा हूँ बर्नआउट कर लेते हैं, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा हूँ बर्नआउट करें। आज बर्नआउट तो देखो टायर की हालत कैसी हो गई है, बिल्कुल एकदम प्लेन पड़ा है। तो इसको फाइनली आज मैं चेंज करा ही देता हूँ। टायर मैंने चूज़ कर लिया, अभी बस उसको फिट करेंगे और फिर मेरे को अपने दोस्त के घर भी जाना है।
सो अभी भैया वारंटी कार्ड तैयार कर रहे हैं इसका। सो फाइनली हमारा टायर फिट हो गया, बस अभी पेमेंट करते हैं और निकलते हैं आयान के घर। सो भाई फाइनली अपना टायर फिट हो चुका है और अब अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस होगा अपने में, और वाकई में आना मज़ा आ रहा है। यो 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 और टायर बदलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, मुश्किल से 15 मिनट लगते हैं क्योंकि जब ट्यूबलेस टायर्स आ गए हैं ना। और अब चलते हैं आयान के घर। मैंने उसकी ड्रेस देखी है, काफ़ी टाइम से उसकी ड्रेस मैं कल लेके आया था दुकान पर पूरी, तो हम इसकी ड्रेस देख आते हैं और फिर घर चलते हैं। तो अभी चलते हैं, अंदर ही घुस रहा है कहीं पर। हेलो हेलो डियो डियो लवगड़ी सो अभी मैं मिलने आया था पुरानी सोरी, अभी तक सोया पड़ा था, मेरे आने पे ही उठा है। इसके बाल देखो और मेरे बाल देखो, डिट्टो सेम भाई भाई। इसने ना बीच में दाढ़ी कटा दी, इसने एक रील डाली थी जिसमें ये ना गंजा हो गया, तो पुरानी रील थी, मैं सोच के हैरान होकर मैं गंजा होगा नीचे इसको बना रहा था मैं। चल ठीक है, दाढ़ी कटा ले वापस, दाढ़ी वापस कटा ले, कसम दे हम स्मार्ट लगेगा। अभी मार्च तक रुक तो जा, देखे तू लोग तो मार्च तक रुक जा, वेट कर लेंगे। चले भाई, ये तो फ्री फायर में ही लगा है। 100 भी आयान का सामान मैंने दे दिया है। आंटी बोल रहे थे खाना खाना, मैं कहा आंटी आप किस दिन बिरयानी बनाओ, मैं पूरा खा के जाऊँगा मस्त। तो अभी चलता फ्यूल पंप पे, अपन यहाँ से फ्यूल फिलअप करेंगे। टैंक तो फ्यूल हमने फिलअप कराया, ज़्यादा नहीं कराया, 100 रुपये का। अपन तो बस काम चलाना है भाई, हम ज़्यादा का पेट्रोल तो हम टैंक तो फुल तभी कराते हैं जब किसी राइड पे निकलते हैं। 100 में बहुत पेट्रोल आ जाता है, आराम से मस्त 40-50 किलोमीटर निकाल देती है। कंप्यूटर सीरीज़ है भाई। तो अभी सब कुछ हो गया, पेट्रोल भी फिल करा दिया, अब इसको आराम से घर जाएंगे मस्त। वैसे भी अब ठंड हो रही है। सो फाइनली मैं टायर डलवा के घर आ चुका हूँ, और ये कुछ टायर है ऐसा, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। एंड साथ मैंने इसके इंडिकेटर्स भी चेंज कर दिए। पहले इसमें जो इंडिकेटर्स थे वो ब्लू कलर के लगे हुए थे, लेकिन
अब जो मैंने इंडिकेटर्स लगा दिए हैं वो चेक करा देता हूँ मैं आपको। ये ऑरेंज कलर है, ये इसमें पीले कलर में नॉर्मल ना, और ये फाइनली मेरे को मिल चुके हैं। मिल नहीं रहे थे, मैं हाइलोजन नहीं लेता, बट उसने बोला कि हाँ मेरे पास LED है, तो मैंने ब्लू कलर से इनको इसमें लगा दिया। अब बस मुझे फ्लैशर की ज़रूरत है और मज़ा आ जाएगा फिर ना एकदम। अब एकदम ये जो ब्लू कलर्स वाले थे ना वो दिन में शाइन नहीं देते थे, ये एटलीस्ट चमक रहे हैं थोड़ा ना पीछे से, मतलब दिखाई देता है काफ़ी। तो बस ये अब मेरे को जो जो सामान चाहिए था इसमें हो गया। अब इसमें मैंने बस मॉडिफिकेशंस करानी है हल्की फुल्की, और इंडिकेटर्स भी मैंने चेंज करवा दिए हैं इसके। देखो गार्ड ऑन कर देते हैं, फ्रंट से अब एकदम मस्त लग रही है दोनों साइड से। तो होप आप सबको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे जल्द नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।